बजाज की प्लेटिना 100 कम्फर्ट है और इस बाइक से इंजन से साउंड कर रहा था बहुत ही ज़्यादा, ऐसा लग रहा था जैसे कि टाइमिंग चेन का साउंड है। पर इस गाड़ी का आप यहाँ देख सकते हैं 2 बार है टाइमिंग चेन इसका चेंज करा है, पर फिर भी जो गाड़ी का साउंड है वो सही नहीं हो पाया। अभी हमारे पास आया तो हमने इसके रॉकर को जब चेक किया, एक बार आप ध्यान से इसके साउंड को सुनना। कार्बोरेटर साइड का देख लिया, अभी आपको मैं एग्जॉस्ट साइड का दिखा रहा हूँ। तो ऐसा लग रहा होगा आपको जैसे कि टाइपेड से साउंड है, बट यहाँ टाइपेड गैप हमारा बिल्कुल सही है और यहाँ से रॉकर है ये दोनों कट गए हैं, क्योंकि इसके अंदर केज बेयरिंग लगा होता है जिसके कारण इसके हेड से काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रहा था।